हथनी बैराज से जो पानी छोड़ा गया है, जिसकी वजह से लोहे वाले पुल के ऊपर से पानी जाना शुरू हो गया है और यहाँ के आसपास के इलाके को रेड अलर्ट घोषित कर दिया गया है, रेड अलर्ट में डाल दिया गया है। देख सकते हैं किस तरीके से ये पानी का बहाव तेज़ हो गया है। 2023 में जिस तरीके से बाढ़ आई थी दिल्ली में, उसी तरीके से दोबारा यहाँ पे संभावना बन गई है कि बाढ़ आ जाएगी।